आपने ज़रूर सुना होगा, उंगलियां चटखाना बंद करो वरना आर्थराइटिस यानी जोड़ों की बीमारी हो जाएगी। तो आए जानते हैं हकीकत क्या है। जब आप उंगली चटखाते हैं तो हड्डी या जोड़ को नुकसान नहीं होता। जो आवाज़ आती है वो जोड़ के लिक्विड में मौजूद गैस के बुलबुले फटने की होती है। कई साइंसी तहकीकात, यहाँ तक कि एक डॉक्टर ने 60 साल तक सिर्फ एक हाथ की उंगलियां चटखाई और नतीजा आर्थराइटिस यानी जोड़ की बीमारी का कोई ताल्लुक नहीं मिला। हाँ, ये आवाज़ दूसरों को तंग ज़रूर कर सकती है, लेकिन ये आर्थराइटिस की वजह नहीं बनती। ये सिर्फ एक अफवाह है। क्या आप भी यही समझते थे? कमेंट में यस या नो लिखें।